नमस्कार मु प्रोफेसर डॉक्टर शरद कुमार बेहरा आमरी हॉस्पिटल रे सीनियर कंसल्टेंट क्रिटिकल केयर मेडिसिन और पल्मोलॉजिस्ट भाव में कार्यरत। आपण मैंने जानी वर्तमान ठंडा काश श्वास जनित रोग बहुत मात्रा रे बढ़िबार लगी। एथिपाई आमे माने भयभीत होगा अनुचित किसी जिनस आम मन रखा उचित बिकज एबे कौन हो कोविड पाश्चात्य देश मुंड उंकिला कारण कोविड आप जानते न्यू ओमिक्रॉन वेरिएंट जोटा BF7 जानते चाइना रे बहुत मात्रा बढ़िबार लगी आम इंडिया बा ओडिशा को या व्यापार आशंका अच्छी आम भयभीत होगा अनुचित कारण आम कोविड को भल भाव माने ट्रिटमेंट करेचे आम कोविड पैंडेमिक को भल भाव फेस करेचे। वर्तमान जेहेतु कोविड टी स्प्रेड होची कोविड जनित जमी आम पदक्षेप नौले सोशल सामाजिक दूरता बजाय रखा एवं मास्क पिंधिबा एवं गहली जगह को जीवा नहीं अनावश्यक स्थले बेसी गहली जमाइबा नहीं एवं एटी सेठी आम खास कफ पकाइबा नहीं। जदि आमर ठंडा खास ज्वर छाड़ुनी ताले आम डाक्तर परामर्श नेबा एवं विहित टेस्ट कराइबा दरकार हेले कोविड बा स्वाइन फ्लू टेस्ट कराइबा। डेंगू अनेक अंश व्यापी डेंगू जनित रोगर लक्षण जदि अच्छी डेंगू टेस्ट कराई विहित भाव में आडेक्वेट फ्लूइड एवं सब ट्रिटमेंट कराई नेबा उचित। तो तेज इम्पोर्टाट जिनस हूँ ठंडा काश विभिन्न प्रकार वायरल फीवर चली जो आम ठंडा पाग को अवॉइड करवा एवं कोल्ड ड्रिंक्स आइसक्रीम फ्रिज पानी फ्रिज आइटम जेते मात्रा संभव अवॉइड करवा एवं जदि आम श्वास जनित बा ठंडा जनित रोग में पीड़ित होचे ताल आम घरे निजक क्वारंटाइन करवा घरे निजक आबद्ध करवा सो दैट एटा अदर जमी स्प्रेड हेनी निजे माने आरोग्य लाभ कलापर जा कार्य जॉइन करवा ये सब पदक्षेप नेबा एवं ठीक भाव में ट्रिटमेंट कराइबा एवं आडेक्वेट फ्लूइड इज वेरी इंपोर्टेंट एवं जलीय अंश भल कमी जाए बहुत अंश आम पानी भल पीवा एवं दरकार इलेक्ट्रल पानी पीवा एवं ज्वर पर पारासीटामल टैबलेट नवा एवं एंटीबायोटिक जदि इन्फेक्शन रोची एंटीबायोटिक नहीं खाई रोगटी भल करवा एवं ये सब पदक्षेप नेबा सत्वे जदि आमर रोगर लक्षण बहुत वृद्धि पाउछि ताहले आम डाक्तरखाना डाक्तर परामर्श नवा एवं ठीक भाव में ट्रिटमेंट कराई नेबा उचित। आपण मैंने जानते आमर ओडिशा रे डेंगू बहुत मात्रा व्यापी आम अलिया आवर्जना एटी सेठी पकाइबा नहीं एवं मशारी ठीक भाव में व्यवहार करवा उचित एवं ये सब जिनस एवं डेंगूर जोटा हाई ग्रेड फीवर जदि देखा जाउछि बा शरीर रे रैश नाली नाली देखा जोटा नाली रैश भाया रंग देखा जाउछि ताहले हम ट्रिटमेंट कराइबा दरकार हेले प्लेटलेट टेस्ट कराइबा उचित। ये सब लक्षण हेले आम आवश्यक मात्रा ट्रिटमेंट कराइबा एवं याको भय करवा नहीं ठीक भाव में आम ताको फेस करवा ट्रिटमेंट कराइबा एवं ये कोविड जमी आसूँ आमको आगक आसबार अच्छी से दृढ़तार सहित मुकाबला करवा विहित पदक्षेप नवा एवं को बढ़ावा को देवा नहीं। थैंक यू समस्ते सुस्थ रुहतु धन्यवाद।